हेलो गाइस, तो हम लोग बनारस आ चुके हैं और यहाँ का सबसे फेमस गंगा आरती जो हम लोग आज देखने जा रहे हैं और सब लोग रेडी हो चुका है और हम लोग अभी निकल रहे हैं। चलिए आप लोग भी चलिए हम लोग के साथ। हाँ। क्या बोल रहा हूँ, यही तुम ऐसे लेके हम रोल कर देते हैं डायरेक्ट नीचे। नहीं नहीं नो हाँ। नीड ब्रो। अरे चलो ये लोग ले लेने का। क्या हुआ? हम लोग ये मेरी पूरी फैमिली, ये मम्मी मेरी पीछे है। मज़ा आ रहा है मम्मी? हाँ, बहुत मज़ा आ रहा है। This is Namo Ghat. ये चंदन रहता है क्या? बाबा का भक्ति और राष्ट्रकांत बाबू बगल से लगाते? नहीं नहीं, मतलब क्या लगाते हैं? तेरा जहाँ के बनारस घुमाए दा। बीच में बस लगाइए। परसवा दे दी, परसवा टांग के चला। अच्छा लग रहा है, जैसे सूख रहा है ना, ठंडा ठंडा लग रहा है। वाह। बकलोल इंसान। चलो चलो चलो, कोई बात नहीं। अरे बाबू इतना मत करो, तमाशा मत करो। 100 पर हाँ, पर सुनो बेटा, सुनो। बनारस का पहला ट्रिप है, पहला डे भी है जो हम लोग घूम रहे हैं, राइड पे है। और बहुत ही प्यारा है, जैसा उम्मीद था मुझे वैसा ही है। ये बहुत सुंदर, बहुत प्यारा, बहुत ज़्यादा। यहाँ पे ये लोग गाना भी गाने लग गए हैं।
होने वाला है जो ये ऊपर है ना ऊपर उसी के जगह जहाँ पे वो जल रहा है उसके बगल वाला देखिए वो जो दीवार है वही विश्वनाथ कॉरिडोर है। यहीं पे वो होता है ना जहाँ पे जलाया वाला जाता है। कहाँ चल रहा है? कहाँ चल रहा है? देखिए अभी हम लोग आने वाले हैं मणिकर्णिका घाट, जिसे महाशमशान घाट भी बोला जाता है। यहाँ पे 24/7 आपको शमशान की जो अग्नि है वो आपको हमेशा दिखाई देगी। मैं जूम करता हूँ और आप एक बार और मणिकर्णिका घाट से ही काशी विश्वनाथ कॉरिडोर भी है, वो कैंपस जो है वो भी वहीं से चालू होगा। वहाँ पर एक साथ कितने चल रहे हैं यार? बहुत चलता है लगातार। रागिंग को चल जाएगा ना तो आपको खाली यही दिखेगा। कब जाएंगे तो? रागिंग कभी भी जाइए, 24 घंटा जाएगी आपको ये दिखेगा। सुबह में आपको दर्शन होगा इसका जरूर। मम्मी देख, मणिकर्णिका घाट देखो, महाशमशान घाट देखो। यहीं पे बस की होली होती है यहीं पे। हाय गाइस, ये देखिए कॉरिडोर, विश्वनाथ कॉरिडोर। यही कॉरिडोर बना देखो, यही विश्वनाथ मंदिर जाने का यहाँ से जाएंगे ना, यही कॉरिडोर है। ये विश्वनाथ मंदिर है। कॉरिडोर लेकिन अच्छा लग रहा है, लाइटिंग वाइटिंग सारी की है। जब मोदी आए थे ना यहीं से चल लेके गए थे सीधे। ये जो पोल लगा हुआ है इसमें भी लाइटिंग है ना? हाँ, सब जो जितना है ये पोल लंबा लंबा है। हाँ, ये भी लाइटिंग है। बंद किया डे टाइम टाइटेनिक है, पूरा खाली है। मुझे नहाने का मन करने लगा। नहीं, पूरा भीड़ हो गया। अभी नहा सकते क्या? भैया उधर तो डेली आता है। पुराना है, इसका इतिहास बहुत पुराना है। जो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा को जो बोलते हैं लोग सबसे पुराना संस्कृति है। जब रिसर्च किया गया ना तो पता चला कि ये जो है उससे कई पुराना है, बट उसको कभी किताब में रखा ही नहीं गया, मतलब पढ़ने के लिए कभी रखा ही नहीं। विश्व का मतलब प्राचीनतम शहर है ये, बट कभी इसको ना प्रमोट नहीं किया गया। थोड़ा दूर बैठे हैं, अभी बोलने यहाँ आना फिर तो जनरेटर चल रहा है। नजदीक आके बैठिए ना, उधर जनरेटर चल रहा है तो आपको बोलने के लिए यहाँ आना पड़ता है। जनरेटर इधर ही बैठ जाइए। वहाँ गर्मी है, जनरेटर चल रहा है ना वहाँ, लेकिन ऑक्सीजन भी तो नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं। हरचंद्र घाट वैसे ही घाट दिखेगा। 80 घंटे हो गया। असल
तो हंसी घर तो घुमा के वहाँ मेन आरती की जगह से खड़ा कर देगा। हाँ वहीं तो खड़ा करवा। हाँ तो ठीक है, बोल लेंगे आरती के टाइम में। This one is Rama Palace. गैस बच जाएगा। ये क्या है बार बार कभी यहाँ क्या देखता है? सिलेंडर है। रामा पैलेस। तू भी ब्लॉग बनाओ, बोलो आएगा ये। हम लोग अभी गंगा आरती देखने जा रहे हैं, बोलो। ये गंगा आरती का स्पॉट है और हम लोग आरती देखने आ चुके हैं। वहाँ चलो, वहाँ 10 मिनट। हाँ, हम लोग नाव पर हैं बीच गंगा दिख रहा है। हेलो, हाँ मजा बचाया बस। दिख रहा है। अबे आगे बढ़ गए हम लोग। वो मैंने आती है वो है तो फिर ये क्या है? अरे चढ़ जा। अरे नहीं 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 नहीं, गिर जाएंगे, गिर मेरा क्या कहना है कि पहले आके पहले वो वाले सीढ़ी करो, वहाँ से भी सही दिखे। मोबाइल से करके मैं समझ गया, लेकिन इनफैक्ट वहाँ से यहाँ का भी आइए इस पर हो भी दिया मुझे आरती तब अरे कहीं हलवा बन आराम से खा भी हम देखे तुमको लिट्टी वहाँ पे कौन किसको कर रहा है बाबा? गंगा आरती
आप लोगों को दिख रहा है मम्मी? ये स्पॉट सही है, यहाँ पे लेके जाना है कि नहीं पूछना होगा। देखा रास्ते में चल चुके हैं, सब पीछे रहोगे। क्या धंधे? नो मैटर वॉट, ऑलवेज टू नंबर 1। तो आने तो खुद ही को तुम लोग को 10 माने 10 और अष्ट माने घोड़ा। समझ गया जी सब कोई भक्त लोग? साक्षात शिव का वास है भाई, यहाँ घूमते खड़े हो जा रहे हैं। अच्छा, वहाँ पे जो फर्स्ट रो में जो लोग बैठे यहाँ सामने आके खड़े हो गए। कितना बड़ा और हैवी है, देख रहे हैं? you were sitting with all the diyas and parties, and you can even smell here sitting in the boat right behind around 500 meters, 200 meters, and you can see and watch how this is really creating the entire aura of this Sanatan Dharma and how this is working. And believe me guys, I am really feeling lots of goosebumps here, and this is really awesome, spectacular view of this entire Ganga, once in a lifetime moment. And I would suggest everybody who is watching this video, please visit Varanasi, and you will find lots of importance of Sanatan Dharma, and you will know the reason why the Sanatan Dharma is so much grand, and why it is far beyond this universe, and yes, it was since 5,000 years ago. So this is such a long history. So know the importance of this and visit Varanasi. Har Har Mahadev. हर हर सही नहीं, वर्ल्ड फेमस है तो थोड़ी खुशी है। मेरे को लग रहा है मैंने अच्छी सर बाबू वो लोग इधर करा था, हम लोग उधर का था, हम लोग उधर का रहे गंगा आरती की तरफ उधर का मांगे ना भी हो गया प्रभात
मदन मोहन मालवीय पुल, राजघाट।